हाउ टू यूज अ करेक्शन टेप। सबसे पहले करेक्शन टेप को फोर्सफुली यूज करना बंद कर दो, क्योंकि करेक्शन टेप को कभी फोर्सफुली यूज ही नहीं किया जाता। इसको यूज करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले करेक्शन टेप को कुछ इस तरीके से अपने हाथों में पकड़ लेना है और आपके कॉपी में जहाँ कहीं भी गलती हो सिर्फ उस पे आराम से आपको स्लाइड करना है। आपको याद रहे कि फोर्स बिल्कुल भी नहीं लगाना है और बस आपका काम हो गया। तो बधाई हो, आपको करेक्शन टेप यूज करना आ चुका है। स्टेशनरी से रिलेटेड ऐसे ही कमाल के वीडियोस के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, तो जल्दी सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। बाय।